महकमे मौसमियात ने खबरदार किया है कि तेलंगाना में इस महीने की 29 तारीख तक बारिश जारी रह सकती है। इत्तबा दिया गया है कि बारिश दरमियानी दर्जे से ज्यादा हो सकती है। महकमे मौसमियात ने मुतल्लिका अजला के लिए येलो अलर्ट जारी किया है। बताया गया है कि भोपालपल्ली, मुलुगु, भद्राद्री, कुत्तागुड़म, तूरियापेट, महबूबाबाद, वरंगल और हनमकुंडा अजला में जुमेरात के रोज मूसलाधार बारिश रिकॉर्ड की गई, जबकि जुमा के रोज आदिलाबाद, आसिफाबाद, मंचिर्याल, निर्मल, निजामाबाद, भोपालपल्ली, मुलुगु, कोत्तागुड़म, खम्मम, वरंगल, हनमकुंडा, जनगांव, मेदक और कामारेड्डी अजला में गरज चमक और तेज हवाओं के साथ तेज बारिश होने का इम्कान है। महकमे मौसमियात ने कहा है कि आदिलाबाद, आसिफाबाद, मंचिर्याल, निर्मल, निजामाबाद, जगतियाल, रजना सिलसिला, करीमनगर, पेद्दापल्ली, भोपालपल्ली, संगारेड्डी, मेदक और कामारेड्डी अजला में इतवार को तेज बारिश हो सकती है। वाज़ेह है कि तेलंगाना भर में मूसलाधार बारिशों से आम जिंदगी मफलूज हुई है। मज़ीद खबरों के लिए हमारे चैनल मुंसिफ न्यूज़ 24/7 को देखते रहिए। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।